हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके मेरे चैनल में स्वाद में। आज हम बनाएंगे एनर्जी से भरपूर सेहतमंद गाजर का जूस। ये डाइट के लिए बहुत ही लाभकारी है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गाजर को लेंगे। तो यहाँ पे मैंने 4 बड़े साइज के गाजर लिए, कुछ पुदीने के पत्ते लिए, आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया, 2 चम्मच पिसी हुई चीनी ली है, 1 चम्मच नींबू का रस लिया है। तो सबसे पहले हम गाजर को पील कर लेंगे, यानी कि इसका छिलका निकाल लेंगे। तो देखिए हमने इसका छिलका निकाल लिया है। अब इसकी साइड की जो किनारे वो निकाल देंगे इस तरह से, और इनके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे ताकि मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से ये फाइन पेस्ट बन जाए इसकी। तो देखिए इस तरह से हम इसको छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। तो देखिए हमें सभी को इसी तरह से बारीक टुकड़े में कट करना है। तो सबसे पहले हम जितने हमने किया है उसको हम पहले बारीक पेस्ट बना लेंगे इसका। अगर एक साथ में ज़्यादा डालेंगे तो इसका फाइन पेस्ट नहीं बनेगा। अब इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे। अब इसमें हम 1 कप पानी डालेंगे, इसका अच्छे से पेस्ट बन जाए। और इसमें हम अदरक भी डाल देंगे, तो अदरक का छिलका निकाल लेंगे। इसको भी टुकड़े में कट करके डाल देंगे। हमने अदरक को भी डाल दिया है। अब इसमें हम चीनी को डाल देंगे और इसका हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए हमने इस तरह से इसका फाइन पेस्ट बना लिया। अब हम एक बर्तन लेंगे और उसमें स्ट्रेनर लेंगे और उसमें डाल देंगे इसे भी। अब दूसरा वाला तब तक हम उसे भी बारीक कर लेंगे। इसे भी हम बारीक कर लेंगे। तो इसमें भी हम 1 कप पानी डालेंगे। चीनी की मात्रा हम कम ही रखेंगे क्योंकि क्या जो गाजर है हमारा वो भी थोड़ा मीठा ही होता है। अब हम इसे इस तरह से प्रेस कर करके इसका पूरा रस निकाल लेंगे। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे हम। दूसरा वाला भी हम छान लेंगे इसी तरह। तो देखिए बहुत ही बढ़िया इसका रस निकल रहा है। तो देखिए इस तरह से इसका जूस निकल गया है। और ये जो इसका जो गाजर का ये पेस्ट बचा हुआ है, तो इसे हम एक मिठाई बनाएंगे। इसकी रेसिपी मैं आपको शेयर करूंगी। तो इसकी एक ज़बरदस्त मिठाई बनती है। तो ये इसकी रेसिपी मैं आपको शेयर करूंगी और इसकी लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो यहाँ पे हमने जो जूस निकाला है, अब इसमें हम नींबू का रस डालेंगे। और यहाँ पे मैंने पुदीने के पत्ते को बारीक बारीक इस तरह से चॉप कर लिया है। अब इसे हम एक ग्लास में निकाल लेंगे। देखिए यहाँ पे हमारा हेल्दी टेस्टी जूस बनके तैयार है। ये हेल्थ के लिए बहुत ही लाभकारी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।